ये काम करते हैं। आज क्या हो गया? एक काम करते हैं कल। ये ये काम करेंगे ना बाद में। ये इधर से काट के इसको मैं आपको बता रहा हूँ, इसको सिर्फ ये किस तरह से काटो। इस जगह समझ गए? 4 रुपए को 4 9 4 ये काट छोटे करते हैं ना, दो करते हैं ना। बाद में काट के छोटा कर देना। हां अभी तो तो पहले 4 लगाऊं। ऐसा करेंगे। दादा भाई इस टाइप को थोड़ा छोटा करें। उसके ऊपर निशान भी दिखाना डाले। तो काट दिया, छोटा किया, ये काटेंगे ना। वही काटो ना, तो काट छोटा करो। तो एक मिनिमम इतना छोटा करो, ये इतना। ये तो काटे ये वाला काटे। जी लगाई। ये रंग बात है पकड़ लो। ये लगा दो याद लगा दो। हैं? लगा दो। काट दिया। पापा बोला नहीं दे। वाह ए हम ये डाल मारो। और यार मारिए ना। ये पूरे पापा ने डाल। ये तो साफ कर मारे। वो ना तो नहीं हो जाएगा। जब भाई को बढ़िया उसमें का साफ करके आया। ओके बा। भाई इसके अंदर भी साफ दो। भाई स्माइली फेस बना लेते हैं। ये बात की ना। तो देखो मैं पहुंच गया। और बड़ी करनी है। कौन करेगा ये? मैं मारे करे। अब पकड़ कर लेना। ओ मैं दिला खा गया। कौन लगा? बात दी। जो अनु बस करो ना। लाओ बात। ये बड़ी बाबा जी। चल जब बस कर दो।
ये मैं इसका नाम बोल रहा हूं मार्केट में मार्केट वाले आने हम का नहीं है तो मार्केट नहीं गार्डन में पड़े हैं ये कौन सा काम करते हैं ना करते हैं ये वो तो सही है वो क्या है तो मुझे हम तो आज साथ में इसमें टिकी लगी ना जी ध्यान से पैर में चलाओ तुम यहाँ की चीज़ ना लगे इसका नहीं डाल दिया फिर हो गया फिर कोई फंसे नहीं है दूसरे बहुत चीज़ ये डाला मामा आवाज नहीं सी सही एक काम करते हैं मामा बैठ के आगे ये लगाते हैं बस